हमारी कबूतरी देने वाली है अंडा और वो उड़ चुकी है। जंगली के बच्चे कुछ खा पी नहीं रहे। मैंने कहा यार जाके उधर ही घर में छोड़ कर आ जाते हैं। तो अभी इधर बैठी हुई नजर आई थी फिर गायब। गुड यार गुड गुड। क्या पता आ भी जाए क्योंकि अभी हमने उड़ाया वो नीचे घर पे गया और वापसी उड़कर वापसी आ गया। अभी हमें देख के डर गए। ये बहुत डरपोक है यार, हमें देख के डर जाता है। मोटे के भी देख लेते हैं। मोटा तो बैठा हुआ है ना अंडों पे। तुम अंडे कब दे रहे हो? मैं नहीं दे रहा अंडे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और अभी ऊपर चलते हैं। अयान ने कर दिया काम खराब। किधर? वो घरे। किधर? वो घरे। वो तो रात को सफेद कबूतर घूम रहा था। हाँ। वो पीछे कबूतर जहाँ पे उड़ रहे हैं ना, हाँ। उसके पीछे घर के ऊपर बैठे हुए 2-3 कबूतर हैं वहाँ पर। अभी इसने क्या किया है? अभी इससे हुआ है, पता नहीं कैसे हुआ है। मेरे से नहीं हुआ, मेरे से नहीं हुआ। जिस टाइम हम जंगली पकड़ रहे थे ना, उस टाइम ये सब हुआ है। कबूतर हमारा पट्टा ओढ़ा और जाके इधर जंगली के साथ बैठ गया ये वाले। ठीक है, इस जंगली के साथ जाके बैठ गया और फिर उसके बाद हमने उड़ाया और उड़ने के बाद कहाँ गया? उड़ के पीछे चला गया। उसके बाद फिर उस बिल्डिंग पे बैठा। उसके बाद इस पे इधर आया। जब मैं चीज़ पहली बार हुआ है आज ऐसा है। कबूतर हमारा इधर बैठ रहे, कभी उधर बैठ रहे, कभी उधर। और सबसे खतरनाक बात ये है हमारी कबूतरी देने वाली है अंडा और वो उड़ चुकी है और वो काफी ऊपर है, नजर भी नहीं आ रही। दुबासी फीमेल पहला अंडा दे चुकी है। 3 ये उड़ रहे। हाँ, मेरे को नहीं आ रहा। किधर? ये ऊपर ऊपर। अच्छा ये रहे। हाँ, तो अयान में ये करते हैं आज। इन जंगली के बच्चे कुछ खा पी नहीं रहे। मैंने कहा यार जाके उधर ही घर में छोड़ कर आ जाते हैं। हाँ, पीछे घर में छोड़ कर आ जाते हैं इनको। ये सब यार मैं सही कह रहा हूँ यार, है ना? उसका बाप रोज आता है। मैं सही कह रहा हूँ, चलते छोड़ कर आ जाते हैं। तो इनको छोड़ते हैं अभी ये जंगली के बच्चों को, है ना? बच्चों जंगली के बच्चों को छोड़ते हैं और फिर देखते हैं क्या सीन होगा यार। क्योंकि ये बच्चे जो है ना बिल्कुल भी खा पी नहीं रहे यहाँ पर। वो वजह ये है क्योंकि वो अभी सेल्फ नहीं हुए, तो तभी वो चोंच भी नहीं मारते। एक चीज ये भी है कि उनका बाप जो आए जो कुछ भी आए, लेकिन अभी हमसे उड़े और नीचे वाले घर में बैठे। उनका बाप आया लेकिन फिर भी वो ऊपर आके हमारे घर में दोबारा बैठे। उड़ के वापसी आ गए। मुझे नहीं लगता था कबूतर वहां से उड़ के आए यार। मामू इनमें से पकड़ते हैं क्या? उड़ाओ। बहुत सारे कबूतर अभी इधर आए हुए, 2-3 कबूतर, लेकिन हमने ट्राई नहीं किया पकड़ने की। अच्छा, कल ये हुआ सीन, इधर बैठा हुआ था कबूतर ये इधर दीवार पे रात में। कबूतर बंद, हाँ, कबूतर में बंद करने आया। ठीक है, कबूतर बंद करने आया और उधर कबूतर बैठा हुआ है टंकी के पास ही। मैं समझा अपना ही है, तो मैंने पकड़ने की कोशिश की। पट्टे की तरह उसकी दुम काली थी तो मेरे को लगा अपना ही है। फिर मुझे शक हुआ यार, फीमेल तो नहीं लग रहा था पट्टा, अचानक से फीमेल कैसे लगने लग गया? वो फीमेल थी पूरी साफ सुथरी वाइट, बस एक कली दुम की ब्लैक थी। मैंने फिर भी ट्राई किया पकड़ने के लिए। मैंने कहा पकड़ूंगा नीचे चली जाएगी, अपनी ही है। तो मुझे तो अपनी लग रही थी, तो मैंने कोशिश किया, हाथ में नहीं आई। वो उड़ के घूमी और गायब हो गई। और वो अभी इधर बैठी हुई नजर आई थी फिर गायब। कहाँ गई? चाचा ने उड़ाई, वहाँ बैठी। उसके बाद वो जो मैं घर बता रहा हूँ ना, किधर? कौन सा? वहाँ बैठी है, वो सबसे कोने वाला घर। अच्छा, वो। और ये देखो मेरी टांग की हालत, जो मैं अभी जंगली को ये देखो। तो अभी जंगलियों को छोड़कर आते हैं। ठीक है, हाँ यार, छोड़ देते हैं, आजाद कर देते हैं। थोड़ी बहुत बात। आजाद तो है वैसे भी। उधर जाके छोड़ देते हैं हाँ, ना। उनके साथ ये जाने इनके माँ बाप जाने, तो। हमें नहीं पता कौन है इनके माँ बाप, लेकिन फिर भी हाँ, यही मेरे को लग रही है। जो बैठे हुए ना यहाँ पर 1-2 यही बैठे हुए होते हैं, तो यही होंगे। अभी छोड़ देते हैं। ठीक है, तो अभी इनको नीचे पकड़ते हैं और लेके जाते हैं। पकड़ लिए हमने। ठीक है, पट्टे दिखाओ यार। इन दोनों को पकड़ लिया, अब जा रहे हैं इनको रिलीज करने। हाँ, हमने पकड़ ली, गलती हो गई यार। तो अब इनको रिलीज करते हैं। ठीक है, और छोड़ देते हैं। भाई मैंने वीडियो में मैं लेके जा रहा था रिलीज करने के लिए, लेकिन इधर तो आओ यार, दिखा तो दो पहले। हाँ ऐसे, हाँ दिखाओ। बैठे हुए तो जिस वजह से ना मामू थोड़ा, हाँ अच्छा नहीं लग रहा, शर्म आ रही। मामू डरते हैं, मैं नहीं डरता। अब उड़ाओ इनको, ऊपर बैठ जाए। बस गुड हो गया, गुड अयान गुड। अभी अंदर ही होंगे। अभी देखते हैं। ओए होए, आ गया। यही है बाप।
अब जाएगा अंदर, देखा देखा। ओए होए चलो ताली, इसी बात में ताली। गुड यार, गुड गुड लड़के। और मिशन इम्पॉसिबल कंप्लीट हो गया हमारा यार, बहुत अच्छा लग रहा है, यकीन मानो। तो भाई रिलीज कर दिया हमने बच्चों को, ठीक है। हमने नहीं, और एक मतलब अयान ने, मजाक कर रहा हूँ। और अचानक से उनका बाप आया और वो अंदर गया, फिर वो भी गए। देख तो लिया दाना वहाँ। पानी मांग रहे थे, दाना मांग रहे थे, भूखे थे बेचारे बहुत। हेलो, अच्छा लग रहा है बहुत, अब सुकून बहुत हल्का हो गया, क्योंकि इसी बात का डर था यार, ये खा पी नहीं रहे, क्या होगा क्या नहीं होगा। हाँ, हम नहीं चाहते हमें कोई बदवा मिलने की तरफ, सही। इसलिए तो यही सीन था फिर। और अब दिखाते इसका ये घर है ना, हाँ। अब हमें इस बात की टेंशन हो रही है, या इनको मारना दे या तो इनको फेंक देगा किसी बिल्ली को खिला देगा। जब तक ये लोग शिफ्ट होंगे ना यहाँ पे, हाँ। तब तक ना पता है क्या होगा, हाँ। तब तक ना ये बड़े हो जाएंगे, हाँ, सेल्फ तो हो अब वैसे जाएंगे। उनकी है तो उड़ान तो है वैसे। हाँ तो आवाज आ रही है चलाओ। हाँ ना, देखो हमने ये वाली है दरवाजा है ना, नीचे दरवाजा, खिड़की। ये रोशनदान से गया, जैसे ही बच्चे आए फिर ऊपर से बाप आया आवाज उनका। कभी भी आ रही है। हाँ, इंशाल्लाह बड़े हो जाएंगे, ठीक रहेंगे, और क्या पता वो वापसी आए भी हमारे, आएंगे ना, इंशाल्लाह। दुआएं क्या दें। पता आ भी जाए, क्योंकि अभी हमने उड़ाया, वो नीचे घर पे गया और वापसी उड़कर वापसी आ हाँ, ये गया। सही बता। तो लेकिन लग रहा है क्या आ सकते हैं, वो 3-4 दिन से यहीं पर है। हाँ चलो देखेंगे। चलो बाकायदा जिस और- चीज के लिए हमने की है वीडियो बनाई है वो तो दिखा दे। हाँ चलो अब अंडा भी देख लेते हैं, तो क्योंकि उसकी फीमेल दूसरा अंडा देने वाली है। ये दोबाज बैठा हुआ है अंडे पे, और ये female अभी हमें दूसरा देख के अंडा डर देने गया, ये वाली है। बहुत डरपोक है यार, हमें देख के डर जाता है, ठीक है। ये देखो, अंडा ना फेंक दिया। तो तीलियां और लानी है यार, शाम में तीलियां ला के अच्छा, रखनी है यहाँ पे, मोटे के भी देख लेते हैं। हैं। मोटा भी मोटा तो बैठा हुआ है ना अंडों पे। उसकी मानी बाहर है। तुम अंडे कब दे रहे हो हैं? मैं नहीं दे रहा अंडे। वो मोटा अंडों पे बैठा हुआ है, तो ये मोटा कब अंडे दे रहा है? मैं नहीं भेजूंगा अंडे। अच्छा, तो अब वीडियो करते हैं एंड। हाँ। अपना ख्याल रखो, प्लीज चैनल का भी और लाइव में सब्सक्राइब कर दिया करो, सपोर्ट करो, प्लीज शेयर करो हर किसी को। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।